आइए हम जान लेते हैं कंप्रेसर अगर ओवर हीट होता है तो क्या क्या उसके नुकसान हो सकते हैं। प्रेशर अगर ओवर हीट हो जाता है तो इसमें हमारी कंप्रेसर जलने के चांसेस ज़्यादातर रहते हैं। जैसा आप देख ही सकते हैं, ये ज़्यादा गर्म होने के कारण से ये पेपर वगैरह जो इसके इंसुलेशन है ये जल के पूरी तरह से पिघल चुका है। और क्या क्या नुकसान हो सकते हैं देख सकते हैं। इसका जहाँ से गैस का सर्कुलेशन होता है ये कितना बुरी तरह से, मतलब इसकी सील वगैरह जो होती हैं ये ओवर हीट होकर कट जाती हैं, जिससे कंप्रेसर की पंपिंग ख़राब हो जाती है और कंप्रेसर ख़राब माना जाता है। देख सकते हैं कैसे काला काला बिल्कुल हो चुका है। ये देख सकते हैं बिल्कुल भी, मतलब इसकी चिट अगर कंप्रेसर को हमें बचाना है तो कभी भी कूलिंग अगर नहीं कर रहा है कंप्रेसर तो उसे हमें बंद कर देना चाहिए जब तक कोई टेक्नीशियन उसको देख ना ले और रिपेयर ना कर दे, तब तक हमें उसे बंद ही रखना चाहिए। नहीं तो इसी तरह का हाल कुछ कंप्रेसर का हो जाता है। ये कंप्रेसर हमने इवनिंग में ही बनाया था और रात में पता नहीं क्या हुआ, कैसे हुआ, चलते चलते अचानक से बंद हो गया और सुबह तक में ये कंप्रेसर पूरी तरह से जल गया। अगर ऐसा कभी आपके साथ या कि आपके घर में फ्रिज वगैरह अगर है उसमें ऐसा कभी होता है तो आप फ्रिज को बंद ही रखें, उसको चालू ना करें और पास के मैकेनिक से उसको दिखवाएं और फिर फ्रिज को चालू करें। इससे आपका कंप्रेसर और फ्रिज दोनों ही सलामत रहेंगे।